अगर आप अभी तक कमेंट कर करके साउंड इफेक्ट को इकट्ठा कर रहे हो तो भगवान तुम्हारा भला करे। तो भाई लोग मैं आपको एक ऐसी वेबसाइट के बारे में बताऊंगा जिसके अंदर आपको बहुत सारे साउंड इफेक्ट देखने को मिल जाएंगे जो आप चाहते हो, और हाँ, जिसको आप बिल्कुल फ्री के अंदर यूज भी कर पाओगे। कौन सी है आखिरकार ये वेबसाइट, चलो बात करते हैं। हाँ जी मित्रों, सब्सक्राइब करने का क्या लोगे, तो आपको यहाँ पर सबसे पहले अपने गूगल क्रोम को ओपन करना है। देन ओपन करने के बाद आपको यहाँ पर कुछ इस टाइप की वेबसाइट है, इसको सिंपली सर्च करना है। देन सर्च करते ही आपको सामने बहुत सारे भर भर के साउंड इफेक्ट देखने को मिल जाएंगे जिसको आप बिल्कुल फ्री के अंदर यूज भी कर पाओगे और सिंगल क्लिक के अंदर डाउनलोड भी कर पाओगे। तो जाओ और एक बार ट्राई करो और मजे करो।